VSCC 24 न्यूज, सच के आगे कोई नहीं। नमस्कार, आप देख रहे हैं VSCC 24 न्यूज और मैं हूं आपके साथ प्रियांशु शर्मा। राजस्थान में खांसी की दवा पीने से एक बच्चे की मौत हो गई। 10 अन्य बच्चे और एक डॉक्टर गंभीर रूप से बीमार पड़ गए। मामला सीकर, जयपुर, झुंझुनू, भरतपुर और बांसवाड़ा जिलों से जुड़ा है। केसन फार्मा कंपनी का कफ सिर्फ डेक्स्ट्रोमेथोफॉन हाइड्रोब्रोमाइड ब्लैकलिस्टेड होने के बावजूद सरकारी अस्पतालों में मुफ्त दवा योजना के तहत सप्लाई हो रहा था। राजस्थान से मुकेश कुमार की रिपोर्ट।